जय हिंद दोस्तों, मैं प्रदीप लोधी। देखिए, इतिहास में ऐसा पहली बार हुआ है कि अभी हाल ही में रेलवे ने एक कैलेंडर जारी किया है जिसमें बताया गया है कि देखिए कौन सा एग्ज़ाम किस माह में कंडक्ट कराया जाएगा। जिसमें बताने वाले हम एएलपी टेक्नीशियन, एनटीपीसी और जूनियर इंजीनियर लेवल 1 जैसे एग्ज़ाम कंडक्ट कराए जाएंगे। देखिए कौन सा एग्ज़ाम किस महीने में कराया जाएगा वो आप देख सकते हो स्क्रीन पर। तो कैसी लगी जानकारी? अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाएं।